सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ HP LaserJet प्रिंटर के बारे में। इसमें मैं कवर करने वाला हूँ HP LaserJet 202N और DW। और इसमें प्रॉब्लम जो कवर करूँगा फ्रेंड्स वो मुझे है कि आपके प्रिंटर आप जब भी ऑन करते हैं या प्रिंट देते हैं तो काफ़ी ज़्यादा नॉइस करने लगता है। किस तरीके से इसको सॉल्व करना है, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा प्रोसेस बताऊँगा। या आप लोग प्रिंटर को डिसेंबल करना चाह रहे हैं, कोई और प्रॉब्लम है, आप लोग ओपन करना चाह रहे हैं, किस तरीके से ओपन करना है वो भी आप लोग इसमें सीख पाएंगे। तो बिना किसी देरी के फ्रेंड्स वीडियो करते हैं स्टार्ट। इस वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिएगा। सो फ्रेंड्स, प्रिंटर आपका जब इस तरीके से कुछ नॉइस करने लगे तो आपके प्रिंटर के गियर्स जो हैं वो बेकार हो जाते हैं, कट जाते हैं। तो उनको चेंज करने के लिए आपको प्रिंटर सबसे पहले ओपन करना है। सबसे पहले आप लोग देख लीजिए किस तरीके से ओपन करना है और वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा। चलिए वीडियो को करता हूँ कंटिन्यू में स्टार्ट, और यहीं पर सेम स्टेप आप लोग फॉलो करते जाइएगा और आपका प्रिंटर रेडी हो जाएगा। कौन कौन से गियर खराब हो गए वो आपको मैं आगे दिखा दूंगा। Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we're feeling right now. Some Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we're feeling right now. So what the hell? सो फ्रेंड्स, इस टाइम आपके सामने गियर बॉक्स दिख रहा है, इसको करना है ओपन। और इसमें ठीक से आप लोग चेक करने लेना है कि किस कौन कौन सा गियर आपका कटा हुआ है, वो आप लोग इसमें देख सकते हैं। गियर जो कटा हुआ है वो आपको अलग से ही पता चल जाएगा। तो चलिए इस गियर बॉक्स को ओपन कर रहे हैं और आपको दिखाते हैं इसमें कौन कौन सा गियर कटा हुआ है जिसकी वजह से हमारा प्रिंटर नॉइस कर रहा है। Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we're feeling right now. Some Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of सो फ्रेंड्स, इस टाइम आप लोग सामने हैं वो सारे गियर्स जो हमारे लेजर प्रिंटर में होते हैं। और चलिए आपको दिखाते हैं यहाँ पर कौन कौन से गियर कट चुका है। मैक्सिमम फ्रेंड्स जो है इसका बेल्ट ड्राइव गियर कटता है, जो बिल्कुल बीच में लगा हुआ जिसके ऊपर बेल्ट चढ़ी हुई है वो कटता है। और बाकी इसके प्रेशर रॉड वाला जो गियर है वो कटता है। तो पहले सबसे इन्हीं गियरों को चेक करते हैं। तो मैंने अभी प्रेशर रॉड के पास जो गियर है जो प्रेशर रॉड को मूव कराता है वो उठा लिया है और देखते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये वाला गियर भी कटा हुआ है। इसके बाद आप फ्रेंड्स बेल्ट ड्राइव गियर को भी चेक कर लीजिए, क्योंकि बेल्ट ड्राइव गियर भी काफ़ी प्रॉब्लम करता है। मैक्सिमम टाइम में बेल्ट ड्राइव गियर भी कटा हुआ होता है। तो कुछ इस तरीके से आपको निकाल लेना है। प्रिंटर में अलग अलग तरीके के बेल्ट ड्राइव गियर होते हैं। इसमें देखिए छोटा सा बेल्ट ड्राइव गियर है, सेम अलग मॉडल में थोड़ा सा बड़ा भी मिल जाता है बेल्ट ड्राइव गियर। वो तो आप मॉडल के हिसाब से जब गियर खरीदेंगे तो आपको बेल्ट ड्राइव गियर मिल जाएगा। तो किस तरीके से चेंज करना है वो आप लोग अभी देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो गियर है वो कट चुका है, इसी वजह से जो नॉइस कर रहा था। और बाकी भी आप गियर चेक कर सकते हैं। अगर कोई और भी गियर खराब हो तो आप वो चेंज कर सकते हैं। बाकी गियर बदलते टाइम प्रिंटर को ठीक से क्लीन कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें जो ग्रीस वगैरह लगा होता है वो सारे एरिया में फैल जाता है, जिसकी वजह से प्रिंटर स्मूथली वर्क नहीं करता है। सो फ्रेंड, चलिए गियर को करते हैं चेंज और आपको दिखा दें किस तरीके से चेंज करना है। Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we're feeling right now. Some Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we're feeling right now. So what the hell? Why you hanging? सो फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पर सारे गियर चेंज कर लिए हैं मैंने, जो जो कट गए थे। और वापस इसके कवर को, गियर बॉक्स के कवर को लगा देंगे और
ठीक तरीके से स्क्रू लगा देंगे। सारे स्क्रू एक साथ में टाइट ना करिएगा, थोड़ा थोड़ा करके टाइट करिएगा, जिससे जिससे गियर बॉक्स का अलाइनमेंट खराब ना हो, क्योंकि गियर बॉक्स अगर सही से फिट नहीं होगा तो गियर भी ठीक से काम नहीं करेंगे, तो ये प्रॉपर होना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे गियर चेंज हो चुके हैं, इसी तरीके से आप लोग भी चेंज कर सकते हैं। बाकी इसका कवर साइड का है जो, वो आप लोग लगा दीजिएगा। इसी तरीके से आप लोग भी अपने प्रिंटर की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई तो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, अगर इस वीडियो को देख के आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर लेटेस्ट वीडियो मिलते रहते हैं, वो भी आप लोग अपने टेक्निकल यूज़ के हिसाब से देख सकते हैं। और कमेंट करके मुझसे पूछ भी सकते हैं अगर आपको किसी और तरीके की प्रॉब्लम आ रही है, जो भी है आपका किसी प्रिंटर, लैपटॉप या डेस्कटॉप की, तो उस पर भी मैं वीडियो शूट करके बना दूंगा। तो फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।